हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ तानिया खान और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कभी कभी फ्रिज में ज़्यादा सामान रख देने से या कटी हुई सब्जियां वगैरह रख देने से फ्रिज से बदबू आने लगती है। तो उसे हटाने का बहुत ही आसान तरीका है। इसे हटाने के लिए आप कोई भी न्यूज़पेपर ले ली, ये पुराना न्यूज़पेपर है, और इसके ऊपर हम पानी ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे। मतलब न्यूज़पेपर को हमें थोड़ा गीला कर लेना है। तो ऐसे पानी छिड़क दे इसके ऊपर, और इसके बाद इसे ऐसे फोल्ड कर ले, मतलब ऐसे एक बार ऐसे मोड़ ले और इसे अच्छे से गीला कर दें। इस न्यूज़पेपर को हम फ्रिज में रख देंगे। इससे क्या होगा, जितनी फ्रिज की जो बदबू है ना, वो न्यूज़पेपर में अब्जॉर्ब हो जाएगी और इसे आप 7-8 घंटे बाद फ्रिज से बाहर निकाल दें। इसके बाद आपके फ्रिज में किसी भी टाइप की बदबू नहीं रहेगी। तो यहाँ पे इसे कोशिश करें कि फ्रिज के सेंटर में रख देने के लिए। तो यहाँ पे इसे रख देती हूँ और 7 से 8 घंटे के लिए आप इसे छोड़ दें। 7-8 घंटे बाद आप फ्रिज को वापस खोलें और उसके बाद ये जो न्यूज़पेपर है वो आप निकाल के फेंक दें। तो फ्रिज से जितनी भी बदबू रहेगी वो निकल जाएगी और फ्रिज आपका फ्रेश हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन प्रेस जरूर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।